हाथ यहाँ पे, बस लूजन अप जस्ट इजी। ये कायरोप्रैक्टिस नहीं है, ये क्लिक बेट का ट्रिक है। जो वीडियो आपने देखा उसमें वल्गैरिटी के अलावा और कुछ भी नहीं था। एक्चुअली कायरोप्रैक्टिस एक साइंस है, बट यहाँ सोशल मीडिया पे साइंस का मजाक बना दिया गया है और लोग कमेंट कर रहे हैं माय ड्रीम जॉब, वाह भाई क्या लाइफ है, लकीस्ट डॉक्टर, रियली आर वी ऑल लुकिंग फॉर दिस ओनली। इन वीडियोस में एक वल्गर सा सीन दिखाते हैं और एक पीछे क्रैक का साउंड डाल देते हैं जस्ट टू प्रूव कि दिस इज साइंस और इस क्रैकिंग साउंड से आपके सारे पेन खत्म हो जाएंगे। आर यू रियली सीरियस एंड व्हाई आर वी डूइंग दिस टू आवरसेल्व्स? हम ऐसी रील्स को एंगेजमेंट दे क्यों रहे हैं? यही तो वो लोग चाहते हैं, सम वल्गर सीन्स एंड फेक थेरेपी, और इससे उनको मिलते हैं लाखों लाइक्स एंड व्यूज। मैं कायरोप्रैक्टिस को ना ही पर्सनली एडवाइस करती हूँ, ना प्रमोट करती हूँ, ना एडवोकेट करती हूँ और ना ही प्रैक्टिस करती हूँ। कायरोप्रैक्टिस की वजह से बहुत सारे इंजरीज और केसेस हुए हैं, जैसे कि फ्रैक्चर्स, डिसलोकेशन, disc herniations, nerve damage and also stroke. So think about it before taking this treatment. ये आपका अपना डिसीजन है। मैं ऐसे वीडियोस के टोटली अगेंस्ट हूँ जो सोशल मीडिया पे फेक और वल्गर थेरेपी दिखा रहे हैं। Tell me in the comments what do you think about this.